अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर हाफिज़ हकीम अब्दुल हमीद राव आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज की जो वीडियो है हमारी वो बच्चों की खांसी पे है। मुसलसल सर्दियां जब से शुरू हुई हैं बच्चों को खांसी हो जाती है और उनको बलगम की शिकायत हो जाती है। उनके खांसी ठीक होने में नहीं आती, शरबत वगैरह दिए जाते हैं, गोलियां इस्तेमाल की जाती हैं, ड्राप इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन खांसी है कि ठीक होने का नाम ही नहीं लेती। तो हम खांसी पे वीडियो कर रहे हैं। तो खांसी दो किस्म की होती है यहाँ। एक बच्चों को गर्मियों में खांसी हो जाती है, एक सर्दी में खांसी होती है। तो सर्दी में खांसी का असूल है कि उस में बलगम पैदा करके खारिज किया जाता है। तो बच्चे जो हैं वो बलगम खारिज नहीं कर पाते और वो बलगम सीने में बोलती रहती है और मुसलसल खांसी होती रहती है। इसके असबाब तो दरअसल ये कुछ बच्चे जो थोड़े बड़े होते हैं उनमें सलांटी पापड़ निमको वगैरह खट्टी मीठी चीज़ें खाना, और जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं उनको खांसी माँ के खाने पीने की वजह से होती है। फास्ट फूड ज़्यादा माएँ इस्तेमाल करती हैं, फास्ट फूड के अलावा खट्टी मीठी चीज़ों का परहेज़ नहीं करती, और उसकी वजह से जैसे ही बच्चे दूध पीते हैं तो खांसी हो जाती है। ये असबाब हैं। अगर इनकी इलामात हैं वो मैं पहले भी बयान कर चुका हूँ कि इलामात में बच्चा खांसता रहता है, बलगम बोलती रहती है, क्योंकि बच्चा बलगम को खारिज नहीं कर पाता, और जुलाब हम दे नहीं सकते क्योंकि अगर जुलाब दिया जाए तो उससे खांसी का बलगम जो वो खारिज कर दिया जाता है। लेकिन जुलाब भी तब भी दिया जाता है जब आप बच्चे को कोई दवाई वगैरह दे रहे हो। तो मैं इसका एक आसान हल बयान करता हूँ। आप ऐसा करें, मुलट्ठी ले लें और 7 बनफशा बराबर वज़न ले लें और एक गिलास पानी में उसको बॉयल करें। जब वो आधे के करीब पानी रह जाए गिलास, तो उसको उतार लें और 1 चम्मच नीम गरम उस कहवे के अंदर आप थोड़ा सा 1 चुटकी के करीब मीठा सोडा शामिल कर लें और बच्चे को छोटी चाय वाली चम्मच दिन में 3 दफ़ा दे दें। सोडा इसलिए इस्तेमाल करना होता है कि वो उसके बलगम को तहलील करके पखाने के ज़रिए खारिज कर देता है। उससे बच्चे को मोशन भी नहीं लगते और खांसी भी ठीक हो जाती है। यहाँ माओं को चाहिए, अगर सर्दी ज़्यादा है, आपको महसूस हो रहा है कि खांसी ठंड की वजह है, तो आप करारी करारी चीज़ें खाना शुरू कर दें, अजवाइन वाली चीज़ें, सालन वगैरह में अजवाइन वगैरह इस्तेमाल कर लें। और अगर आपको महसूस हो रहा है कि खांसी गर्मी की वजह से, सफरा ज़्यादा होने की वजह से है, तो उसमें दूध और दूध से बनी चीज़ें माओं को खानी चाहिए, जिससे बच्चे जैसे ही दूध माँ का पिएंगे उनकी खांसी ठीक हो जाएगी। वस्सलाम, मिलते हैं अगली वीडियो।